आज हमारे पास में डेल का एक गेमिंग लैपटॉप आया है। ये लैपटॉप ऑन नहीं हो रहा है। कस्टमर ने हमें बताया कि ये लैपटॉप एक दिन चलते चलते बंद हो गया था, उसके बाद से ऑन नहीं हो रहा है। लोकल सर्विस सेंटर वालों ने बताया कि लैपटॉप का मदरबोर्ड खराब है। तब कस्टमर ने लोकल सर्विस सेंटर वालों को बोला है कि आप मदरबोर्ड रिपेयर मत करना। कस्टमर अपने लैपटॉप को लेकर हमारे पास आए हैं और अब हम इस लैपटॉप के मदरबोर्ड को रिपेयर करेंगे। अगर आपने अपने लैपटॉप के मदरबोर्ड को लोकल सर्विस सेंटर से रिपेयर नहीं करवाया है तो उसके रिपेयर होने के 90% चांस होते हैं। सूरज कंप्यूटर के पास में एक्सपर्ट टेक्नीशियन की टीम है जो लैपटॉप के मदरबोर्ड को रिपेयर करते हैं। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपके मदरबोर्ड में कोई प्रॉब्लम आ गई है तो आप उसे लोकल सर्विस सेंटर पर रिपेयर मत करवाओ और उसे लेकर सीधे हमारे पास आओ। हम आपके लैपटॉप के मदरबोर्ड को रिपेयर कर देंगे। इस लैपटॉप के मदरबोर्ड में जो फॉल्टी पार्ट्स थे वह हमने चेंज कर दिए हैं। जैसे इसकी एक आईसी को चेंज किया है, उसके बाद में अब हम मशीन पे लगाकर देख रहे हैं तो इसमें डिस्प्ले आ गया है।